हाँ उस्ताद, इतनी रात को मैग्नेट कवर साफ करो, फिट करो, जान छुड़ाओ। जान ही तो नहीं छुड़ानी ना भाई, मैग्नेट कवर साफ तो करूंगा ना, पूरी गाड़ी ओके कर दिया, मैग्नेट कवर के अंदर मट्टी होगी, गाड़ी चलेगी नहीं। ये चैन फंसती है ना मट्टी के साथ, वो ये जब चैन फंसेगी तो गाड़ी कहाँ चलेगी। अगर ये चैन आगे से ऊपर उछलती है ना गरारी के ऊपर, फिर गाड़ी ऐसे नहीं आएगी। भाई बोलेगा ये मसला कर रही है। हाँ ना यार, तीसरे पे नहीं आती ना ऐसे पे। हाँ ना, इसी वजह से अभी चैन कर को वीआईपी करके पेट्रोल से तुम्हारे को मैं साफ करता हूँ बेहतरीन करके, फिर गाड़ी कैसे आएगी तुम्हारे को बताऊं। ये तीसरे में तुम, चौथे में तुम। इस वीडियो के साथ डुइट मारो, स्टीच मारो। तुम्हारी वीडियो नहीं वायरल है मेरे को बोलो, जो मैं तुम्हारे को खिलाऊं और टिक टाक करते। चलो ओके में, तीसरे में तुम, चौथे में तुम पोयो वाइल ये आई। अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो गाइस क्या हाल है, ठीक ठाक हो। तीसरे में तुम, चौथे में तुम पोयो वाइल, ये तो तुम्हारा मेरा डायलॉग है। ये नहीं बोलो तो वीडियो वायरल नहीं मिलती, कभी कभी हो भी जाती बगैर बोले, लेकिन मैं बोलता हूँ उससे ये ना डायलॉग है, पता चलेगा जुगनू उस्ताद, जो वीडियो आती है जुगनू उस्ताद की पता चल जाएगा। अच्छा सीन तो ये हो गया भाईजान, सुपर पावर 2017 का मॉडल आ गई 125 चाइना की, बेहतरीन गाड़ी मैंने चला के देखिए, होंडा से भी डेढ़ मजा दे रही। लेकिन भाई पूरा ऐसे नहीं आ रही, कोई मसला ही नहीं, खाली जुगनू उस्ताद के हाथ लगा लो ऐसे क्या, तीसरे में सर पे, चौथे पे घर पे। ये प्रेशर वेट है जेन्युइन मेड इन, सही है। उसके बाद क्लच प्लेट है वीआईपी FCG की, तुम्हारे उधर मैं डालता हूँ बेहतरीन। उसके बाद क्लच, इसका क्या नाम, क्लच का होजिंग सामान अलग, तुम्हारे को ये इसके बगैर मैं काम ही नहीं करूँ, इसके बगैर तो तुम्हारे को काम नहीं करूँ। पूरा वीआईपी करके भी दो आगे फिट करूँगा। पेट्रोल है भी तुम्हारे को कौन सी चाहिए, ऐसी पेट्रोल पंप से बस बिल्कुल जाना है, पेट्रोल नहीं डलवाना, क्योंकि एक दफा पेट्रोल फुल कराओगे उसके बाद नहीं डलवाना है। और ठीक ठाक नहीं करते। चलो ओके लगे, तीसरे में तुम, चौथे में तुम पोए ऐसे आई।